दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि एक बार चीनी सरकार ने अपने देश के अंदर सारी चिड़ियों को जान से मार डाला था, लेकिन उन्होंने ऐसा क्यों किया था? चलिए जानते हैं। दरअसल दोस्तों, साल 1958 में चीनी सरकार ने फैसला किया कि अगर उन्हें अपने देश को आगे बढ़ाना है तो चिड़ियों को जान से मारना पड़ेगा, क्योंकि चिड़िया किसी काम नहीं आती और साथ ही वो पूरे साल में करोड़ों दाने मुफ्त में यानी फ्री में खा जाती हैं। इसलिए उन्होंने करोड़ों की संख्या में चूहे, मच्छर, मक्खी और चिड़ियों को जान से मार डाला और ऐसा करने पर उन्हें बहुत ही ज़्यादा लेकिन इसका परिणाम बहुत ही ज़्यादा बुरा हुआ। सिर्फ 2 साल बाद ही उनकी फसलों में कीड़े लग गए। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि चिड़िया सिर्फ दाने नहीं खाती बल्कि साथ में फसलों में लगने वाले कीड़ों को भी खा जाती है। लेकिन यहाँ पर तो उल्टा ही हो चुका था, इसलिए उनके देश में बहुत ही बड़ा अकाल पड़ा जिसमें 2.5 करोड़ लोगों की जान चली गई।